दोस्तों एक दिन मैं ब्लॉगिंग के लिए निकला, देखा तो मेरी गाड़ी पे पूरी की पूरी बर्फ़ जमी हुई है। और मैंने बर्फ़ को साफ़ किया और मैंने सोचा चलो आज ब्लॉग के लिए निकलते हैं। और पूरी गाड़ी पे ही बर्फ़ जमी हुई थी, आगे भी। और जो गाड़ी का फ्रंट ग्लास है उस पे भी पूरी की पूरी बर्फ़। और सर्दी काफ़ी ज़्यादा थी, मैंने ग्लव्स पहने थे तो साफ़ करके जैसे ही मैं निकला, देखिए फ्रंट ग्लास भी बर्फ़ पड़ी हुई है और हर जगह पे बर्फ़ ही बर्फ़ थी। उस दिन तो सुबह ही स्नोफॉल हुआ था ताज़ा, जिससे कि हर जगह पे हमें सफ़ेद ही सफ़ेद नज़र आ रहा। तो हम निकले लद्दाख वापस की ओर, और सड़क के पीछे भी तो बर्फ़ पिघल चुकी थी, लेकिन साइडों पे काफ़ी ज़्यादा अभी भी बर्फ़ थी। और कई जगह पे तो हमारी गाड़ी भी स्लिप कर रही थी। हालांकि मैं इतना परफेक्ट नहीं था बर्फ़ पे गाड़ी चलाने के लिए, लेकिन फिर भी मैंने आहिस्ता आहिस्ता कोशिश की और एक दो बार तो स्लिप करनी लगी गाड़ी हमारी। रहा नहीं जाता। तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, सुख और मैंने अपने आप को भी जैकेट और हल्की सी या फिर छोटी सी हुड ठंड काफ़ी ज़्यादा थी, -डिग्री सेल्सियस के पास थी। और हम चलते गए चलते हमने चलते हुए आपको पता होगा दोस्तों, एक शिकारा नाम से मार्केट होती है। ये हम वहीं से निकल रहे हैं, शिकारा मार्केट है ये। और यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही थी। सड़क के चारों तरफ पूरा का पूरा सफ़ेद ही सफ़ेद था। और लोग यहाँ पे अपने काम के लिए आ जा रहे हैं। ये है दोस्तों शिकारा मार्केट, जो कि लेह में है। और यहाँ देखिए बीच में पानी ही पानी, क्योंकि गाड़ियाँ खुदी हुई हैं और बर्फ़ पिघली हुई है, तो जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा सड़क पे पानी हो भर चुका है और साइडों पे अभी भी बर्फ़ ही बर्फ़ है। और हम आगे बढ़ रहे हैं लेह में मार्केट की ओर। और सामने को भी देखिए पहाड़ों पे भी काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ पड़ी हुई है। और अभी हम पहुंचने वाले हैं घोड़ा पे, जो मेन गेट पे ही है। ये है दोस्तों घोड़ा पे, यहीं पे पहुंचा है। और अभी हम जा रहे हैं मार्केट की ओर। मार्केट की ओर से आए और ये मेन रोड है, जो कि जिससे बर्फ़ चोरी की जाती है। और सामने का भी देखिए, सामने भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ पड़ी है। ये बर्फ़ हमारे सामने करके ही पड़ी थी। काफ़ी टाइम से नहीं मैंने ट्रैकिंग ट्रिप लगाया था लेह लद्दाख में, और काफ़ी मज़ा भी आया, लेकिन काफ़ी ठंड थी। और दोस्तों ये है
लेह लद्दाख की जो मेन मार्केट है वहाँ की एंट्रेंस है, और देखिए कितनी खूबसूरत बनाई हुई है ये एंट्रेंस। यहीं इसी को क्रॉस करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। मैंने सोचा था बाहर निकलूँगा गाड़ी से, लेकिन निकल नहीं पाया, सर्दी काफ़ी ज़्यादा थी। ये देखिए लेह लद्दाख में ये चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेंगी। हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर करिएगा वीडियो पे, ताकि मैं बनाता रहूँ आपके लिए ऐसी ही और अच्छी अच्छी वीडियो। लेकिन सॉरी, आज गाड़ी के अंदर से ही मैंने पूरा ब्लॉग बना दिया, क्योंकि मुझे तो काफ़ी ज़्यादा सर्दी लग रही थी, इसलिए मैं बाहर ही नहीं निकला, गाड़ी से ही पूरा राउंड करके आ गया। गाड़ी से ही पूरा राउंड काट के आ गया।